जेड को ज बोलेंगे हम, ठीक है। जब हम इनको इस टाइप से बोलेंगे तभी हम क्या कर सकते हैं, सही प्रोनाउंसिएशन का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो जब भी हम इनका अच्छे से यूज करेंगे, इस टाइप से बोलेंगे, तभी हम अच्छे से बोल सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अच्छे से लिख सकते हैं। जिस प्रकार हिंदी में क को क ही बोला जाता है और कलम लिखा जाता है, ना कि कै लिखा जाता है, ठीक है। उसी प्रकार अगर ये जो क है, के है, अगर इसको हम के पढ़ेंगे, क पढ़ेंगे, तभी हम इंग्लिश में अच्छे से प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं इसका, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन जरूर दबा दें और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें, ठीक है। ओके, तो अब हम देख लेते हैं कहाँ हम जो हमारा ये सी है, इस सी को हम कहीं तो एस पढ़ लेते हैं, कहीं स पढ़ते हैं, कहीं इसको क पढ़ते हैं। तो ऐसा क्यों करते हैं हम, कहीं स कहीं क, और इस जी है, कहीं तो इसको ग बोल देते थे और कहीं इसको क्या बोल देते हैं, जो बोल देते हैं, ठीक है, ठीक है। इस टाइप से इनका प्रोनाउंसिएशन होता है। इसी टाइप से जो ये एस है, इस एस को भी कहीं तो हम स बोलते हैं और कहीं कहीं इसको क्या बोल देते हैं, हम ज बोल देते हैं। उसी प्रकार ये टी का भी, ठीक है, कहीं तो इसको टी को ट बोलते हैं और कहीं इसको त बोल देते हैं। ऐसा क्यों होता है, ठीक है। ये जो रूल्स हैं इनके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं हम सी का रूल्स, कि इसको कहीं स और कहीं क क्यों बोला जाता है, तो देख लेते हैं। अगर कहीं भी सी के आगे कोई भी वोवल्स में से, इनमें से वोवल्स में और या कॉन्सोनेंट्स में से कोई आ जाए, ए आ जाए सी से आगे, ओ आ जाए, यू आ जाए, के आ जाए, आर या एल में से कोई भी आ जाए सी से आगे, यानी कि सी के बाद, तो उसका हमारा क्या बन जाता है, क बन जाता है। जैसे कि सी ए टी, यानी कि सी के बाद ए है तो क्या बन गया हमारा, क, यानी कि सी ए टी, कैट। अगला देख लेते हैं, सी ए डबल टी एल ई, इसके बाद भी सी के बाद ए आया हुआ है तो इसका क्या बन गया, क, यानी कि कैटल, कैटल, ठीक है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। इसमें सी के बाद यू आ रहा है, क्योंकि हमने बताया था अगर सी के बाद यू आता है तो क बन जाता है, ठीक है। सी के बाद यहाँ पे यू आया हुआ है तो क्या बनेगा, सी यू टी, कट। नेक्स्ट एल ओ सी के, लॉक, यानी कि अगर सी के बाद के आता है तो उसका क्या बन जाता है, क बन जाता है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा सब। आगे से अब कभी भी गलती नहीं करेंगे आप, ये वीडियो देखने के बाद तो 100% नहीं करेंगे। चलो सी का अगला रूल देख लेते हैं। अगर सी के बाद में ई आए, आई आए या वाई आता है तो उसका क्या हो जाता है, सा हो जाता है। सी का क्या हो जाता है, शा हो जाता है। जैसे कि आर आई सी ई, अब यहाँ पे सी के बाद आप लोग देखिए ई आया हुआ है, सी के बाद क्या आ रखा है, ई आया हुआ है, इसलिए हम सी का क्या बनाएंगे, श, आर आई सी ई, राइस। ओके, नेक्स्ट सी वाई सी एल ई, ठीक है। हमने बताया था अगर सी के बाद में वाई आता है, ये आया हुआ है, सी के बाद वाई आया हुआ है तो क्या बन जाएगा, स, सी वाई सी एल ई, साइकिल। ओके, अब देखिए नेक्स्ट, अगर सी के बाद आई आए, सी के बाद आई आए तो क्या बन जाता है, श बन जाता है, सी आई जी ए आर, सिगार। ओके, नेक्स्ट देखते हैं।
अगर सी के बाद आई ए आए, क्या आए, आई ए आए, तो सी का क्या बन जाता है, श बन जाता है, श शलगम वाला श। ठीक है, देख लेते हैं। FACIAL, क्या आ रहा है सी के बाद, आई ए, तो क्या बन जाएगा उसका, श, फेशियल, क्या बनेगा, फेशियल। ठीक है, अगर श के बाद क्या आए, आई ए आए, तो हमारा क्या बन जाता है, श बन जाता है। नेक्स्ट एग्जांपल, SOCIAL, सोशल, क्या बन गया, सोशल। ठीक है, समझ में आ रहा है आप सबको, कमेंट में लिखिए अच्छे से कि आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो इसी टाइप्स के मैं जीके भी रूल बताऊंगी आप लोगों को, और एस के भी, टी के भी, जो भी रूल्स बचे हुए हैं वो सारी वीडियो में बना कर डालूंगी आप लोगों के लिए। बट मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि हाँ मैम हमें अच्छा लगा, हमारी समझ में आया 100%, तो आप नेक्स्ट वीडियो बनाइए, हम आपके साथ में हैं, तो मैं जरूर बनाऊंगी। ओके, तो नेक्स्ट देख लेते हैं। सी के बाद अगर एच आता है, क्या आता है, सी के बाद अगर एच आता है तो कभी कभी क्या होता है, उसका च भी बन जाता है, क और श भी बन जाता है। क्या बन जाता है, ये सारे बन जाते हैं, देख लीजिए आप। जैसे कि च के बाद में, सी के बाद में एच आ रहा है, दिख रहा है आपको सबको, एच आ रहा है, तो क्या बन जाता है, च क या श बन जाता है, यानी कि केमिस्ट्री। इसमें क्या बना है, केमिस्ट्री, केमिस्ट। ओके, नेक्स्ट CHEAT, ये क्या बन गया, यहाँ पे क बना था, यहाँ पे क्या बन गया, च, और यहाँ पे क्या बना था, क। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। MACHINE, सी के बाद ची है, मतलब सी के बाद एच है, तो क्या बन गया यहाँ पे बन गया एस। ठीक है, ये वाला है। ठीक है, तो देखा आप लोगों ने, कहीं तो अगर सी के बाद ये सारे वोवल्स आते हैं, AOUKLRL, तो हमारा क बन जाता है। अगर सी के बाद में EIY आए तो श बन जाता है। अगर सी के बाद में IA आए तो श बन जाता है। अगर सी के बाद में H आए तो श, च, क और श बन जाता है। अगर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं, ठीक है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा और शेयर 100% करिएगा। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।